तो एक इतर दे रखा एक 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 अलकॉल दे रखा है ध्यान से देखो गी तो पता चल रहा है कि दो कारवन दोनों में है है हाइड़न रोडल शिक से दोनों में और एक औक्षिन ने इसका मतलब molecular weight same है अब यह बात करते हैं पहला कहता है कि boiling point of alcohol is greater than ether where solubility of ether is greater than देखिए जो boiling point होते है अब वो depend करता है hydrogen bonding पर और molecular weight पर तो molecular weight तो यहाँ पर बेटा same है तो हम बात करेंगे hydrogen bonding की है ना और जो solubility होती है वो universally proportional होती है किसके channel length की या फिर alkyl groups के ज्यानक ना ठीक है अगर आप बात करोगे तो solubility भी बेटा hydrogen bonding की directly proportional होती है यहां आप देखो मुझे बता है कि alcohol hydrogen bonding so कर सकता है water के साथ पर ether so नहीं करता है मतलब कहने मतलब क्या हुआ कि water water चलो ether कहने को आप कहा दोगे कि ether है है ना तो यह hydrogen bonding इस तरह कर सकता है water के साथ बात तो सही है ठीक है पर यह दूसरे ether molecule के साथ नहीं कर पाएगा ठीक है जो water alcohol आव दूसरे alcohol के साथ भी कर सकता है इसलिए उसका boiling point जादा होगा alcohol का boiling point भी जादा होगा और solubility भी जादा होगी तरहीं चेक करें पहले option में boiling point तो सही लिख दिया पर solubility के बारे में गलत लिखा इसलिए इंकरेक्ट होगया तो कहता कि solubility of alcohol is greater than बिल्कुल सही बात है पर boiling point एथर का जादा नहीं बेटा यह पोसिबल ही नहीं है तो कहता है दोनों बिल्कुल सही option number C perfectly correct हो जाएगा बोथ boiling point and solubility of alcohol are greater than ether दी भी इंकरेक्ट होगया फिट तो क्योंकि हमारे boiling point solubility alcohol की जादा है ना कि ether की option number C is correct here thank you so much